हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर पीएस तिवारी, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको पाइल्स से संबंधित एक सिंगल दवाई बताने जा रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, किसी को अगर पाइल्स है, खांसी आ रही है और जो है दर्द पाइल्स में हो रहा है, तो आपको क्या दवाई देनी है? काली कर्व। आप काली कर्व 30 पावर में 2-2 बूंद करके दिन में 3 बार लगातार देते रहिए। आपका हीमोरॉइड भी ठीक हो जाएगा और खांसी के साथ में जो पाइल्स में दर्द होता है ये भी ठीक हो जाएगा। तो अगर आपको हमसे ट्रीटमेंट लेना है तो आप हमको व्हाट्सएप पे मैसेज करके अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। थैंक यू।